ओके हेलो एवरीवन। सो टुडे वी विल स्टार्ट द चैप्टर थर्ड दैट इज बेसिक ओवरव्यू ऑफ पायथन। ओके सो यू हैव टू अप्लाई सम एक्स्ट्रा एफर्ट्स हियर, यू हैव टू मेक सम प्रोग्राम्स, आई विल गिव यू सम टास्क एंड यू हैव टू डू दैट। ओके सो पायथन मीन्स बेसिकली यू हैव टू मेक सम प्रोग्राम्स। ओके वो वी विल सी सम एग्जाम्पल्स। सर मेरे पास से नोट्स डिलीट हो गया है। यस आई विल सेंड यू द नोट्स, डू नॉट वरी। ओके टुडे आई विल डू दैट वर्क। हाँ यूनिट वन का जो सिलेबस है वो चैप्टर वन टू है। सर मेरे पास से नोट्स डिलीट हो गए हैं तो क्या आप, हाँ मैं जो नेट्स नोट्स है ना आज सेंड कर दूंगा आपको। ठीक है आज करूँगा, आज आपका ही काम करूँगा। अभी काफ़ी और भी काम थे तो आज आपका ही काम करता हूँ। आज सारे नोट्स जो हैं आपको दे दूंगा, चैप्टर टू के आज नोट्स आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है उसके बाद से जो आज से जो नोट्स बनेंगे ना वो आज से आप खुद से ही बनाना। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि आज से नोट्स जो हैं आपको अलग से, थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं नहीं यहाँ पर, बस कुछ प्रोग्राम्स वगैरह हैं, कुछ टर्म्स हैं। तो आज से जो है आप अपने नोट्स वगैरह प्रॉपरली ठीक से बना लेना। ठीक है आज से थ्योरेटिकल चीज़ें नहीं है तो बहुत ज़्यादा कुछ इसमें नहीं है। वाट एवर इज रिटन इन द बुक वी विल गो थ्रू दैट, बट द अप्रोच विल बी डिफरेंट। ओके जो हमारी अप्रोच है वो थोड़ी अलग होगी, यहाँ पर जो बुक में जो अप्रोच है उससे थोड़ी सी अलग होगी, रिवर्स अप्रोच होगी, है ना। तो एक होता है कि सिंपल अप्रोच होती है, एक होती है रिवर्स अप्रोच। तो हमारी जो थोड़ी होगी अप्रोच रिवर्स होगी। यहाँ से आप अपने नोट्स वगैरह जो है आज से खुद से प्रिपेयर करना। चैप्टर टू के मैं आज करवा दूंगा, आज आपको यही काम करूंगा आपका। ठीक है तो देखो, सो व्हाट इज पायथन बेसिकली। तो पायथन इज अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। ओके वन थिंग इज व्हाट इज पायथन। सो पायथन इज अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ओके सो पायथन इज अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। सो What is a programming language? Programming language is one in which we write programs. Okay, the programs for the computer to understand. So suppose I am just writing a simple program that what as a program is. Suppose I have taken a variable x is equal to 2 and y is equal to 3. And then I will print x plus y. So if I suppose it is a simple program. It is basically a Python program. Suppose it is a program and where I have taken a variable x and I have taken another variable y. So the values of x and y are 2 and 3. Okay. This is simple mathematics. In mathematics we do x is equal to 2 and y is equal to 3. So in mathematics we write some equations like this. X is equal to 2. So x is a variable, y is a variable, 2 and 3 are constant. So here also I write x equal to 2, y equal to 3, x and y are variables and 2 and 3 are constants. And if I print, print is a basically command, okay. So print is a command. You have run various commands in your 9th and 10th, okay. Windows command like dr command and this type of thing. So suppose that print is also a command. So it will print x plus y. So x plus y is equal to 5. So where it will print? It will print on the terminal, okay. So a window will open and in that window it will show the result. So the result will be here x plus y which is equal to 5. So this is a simple program. So this program can be understood by the our computer, because computer only understand zeros and ones. Okay, zeros and ones, and we understand only this English language. Okay, we understand English, Hindi, these types of language, mathematical language we understand, but computer understand only zeros and one. So we write a program in our language like C, C++, Java, Python. In these in languages we write the program. So suppose I have written a program in some language. So this language is the Python language in which I have written a program. So when this program will run, it will convert it to zero and one, and then it will be run, and then computer will be able to run. Okay. तो कुल मिलाकर बात यह है कि हमको कुछ इंस्ट्रक्शन देने हैं हमारे कंप्यूटर को। ठीक है हमारा जो कंप्यूटर है उसको कुछ इंस्ट्रक्शन देने हैं। क्या इंस्ट्रक्शन देने हैं? हमें कहना है कि भाई एक एक्स वेरिएबल लेना है, उसमें दो वैल्यू डालनी है, एक वाई वेरिएबल लेना है, उसमें तीन वैल्यू रखनी है, और उनका जो ऐड करके हमको रिजल्ट बताना है। ये हमको कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देने हैं। लेकिन ये इंस्ट्रक्शन जो है कंप्यूटर केवल जीरो वन की फॉर्म में अंडरस्टैंड करता है। तो हमारे पास क्या होता है जीरो वन की फॉर्म में, लेकिन हम अंडरस्टैंड नहीं करते, है ना। जीरो वन कंप्यूटर को तो समझ में आता है लेकिन हमें समझ में नहीं आता। तो हम क्या करते हैं कि एक दूसरी लैंग्वेज ले लेते हैं, जैसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है जिसमें हम प्रोग्राम लिख सके, है ना। तो हम हमारी सहूलियत के लिए, हमारी हेल्प के लिए प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस बनाते हैं, सी, सी प्लस प्लस, जावा वगैरह, जिसमें हम कंप्यूटर को कह सकें कि क्या है। अब ये तो लैंग्वेज हमारी लैंग्वेज हो गई, फिर इस लैंग्वेज को क्या करते हैं हम
कन्वर्ट करते मशीन लैंग्वेज में, है ना। इस लैंग्वेज को हम मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करते 0101 इस फॉर्म में ना, वो कंप्यूटर समझ जाता है एंड देन इट विल एग्जीक्यूट जीरोज एंड वन, सो इट विल एग्जीक्यूट दिस प्रोग्राम। ओके, सो द रिजल्ट विल बी 5। ठीक है, तो इस तरह से होता है, ये हमारा प्रोग्राम है, हमको कुछ भी कहना है कंप्यूटर को तो केवल 0-1 की फॉर्म में ही कंप्यूटर समझता है, लेकिन हम केवल ये समझते हैं। तो हम ऐसा प्रोग्राम लिखते हैं, फिर एक मशीन लैंग्वेज में इसको कन्वर्ट करते हैं, एक प्रोग्राम होता है उसकी मदद से, तो ये जो है हमारा आउटपुट आ जाता है। ये जो 0-1 की फॉर्म में आ जाएगा तो ये जो है कंप्यूटर समझ जाएगा, फिर हमारे पास आउटपुट आ जाएगा, वो रन करा देगा इसको। तो बेसिकली यही सो है, प्रोग्राम्स है, और हमको देखने की ये प्रोग्राम कैसे कैसे बनाते हैं। ठीक है, देखो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ये सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ना, जैसे जैसे आप पढ़ते जाओगे आपको समझ में आता जाएगा कि क्या क्या प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती है ना। तो बेसिकली कैसे कैसे प्रोग्राम बनेंगे देखेंगे। अब देखो, अभी आपको क्या करना है कि सपोज यू वांट टू ड्राइव अ कार, है ना, आपको लर्न करना है कि गाड़ी कैसे चलाता है, यू वांट टू ड्राइव अ कार, आपको ड्राइविंग सीखनी है। ठीक है, तो एक तरीका तो ये है कि सपोज यू वेंट समवेयर, है ना, आप किसी शॉप पर गए और आपने कहा, यू आस्क कि मुझे भाई ड्राइविंग सीखनी है, तो ही विल से ओके फॉर 15 डेज आई विल टीच यू कि जो इंजन है वो कैसे वर्क करता है, उसमें कौन कौन से ऑयल लगते हैं, ठीक है, उसकी स्टेपनी वगैरह कैसे चेंज होगी, तो और फॉर 15 डेज आई विल गिव यू जस्ट ओवरव्यू कि क्या क्या ये पूरा काम करता है, कैसे कार पूरी काम करती है ना, एंड आफ्टर 15 डेज आई विल टीच यू दैट हाउ टू ड्राइव अ कार। ठीक है, तो 15 डेज के बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ड्राइव करना है कार को ना। तो ये एक अप्रोच होती है ना, तो पहले क्या अप्रोच है, आपको थ्योरी की अप्रोच है ना, पहले आपको थोड़ा सा थ्योरी बताएंगे और फिर उसके बाद जब बेसिक आपको आ जाएगी चीज़ें, तब हम जो है आपको प्रैक्टिकल पे लेके चलेंगे, देन आई विल टीच यू द प्रैक्टिकल। लेकिन हम क्या करेंगे कि हम प्रैक्टिकल्स पहले पढ़ेंगे ना, और फिर उसके थ्रू जो है थ्योरी बाद में सीखेंगे। ठीक है, ये थोड़ी सी अप्रोच हमारी डिफरेंट होगी, हम डायरेक्ट जो है प्रैक्टिकल्स समझेंगे। तो हम डायरेक्ट जो है, अगर हमें कार सीखनी है तो हम डायरेक्ट जो है ड्राइवर सीट पर बैठेंगे और डायरेक्ट जो है कार चलाएंगे, ये देखेंगे कि जो गियर्स है वो कैसे कैसे चल रहे हैं और कैसे कैसे काम हो रहा है। बाद में डिटेल देखेंगे कि कैसे जो है इंटरनली कार वर्क कर सकती है ना, कि इंटरनली कार में क्या क्या इंजन होता है, इंजन कैसे काम करता है, टायर्स क्या होते हैं, टायर्स को कैसे चेंज करते हैं, कौन कौन से ऑयल डलते हैं। नहीं, इसके नोट्स हम बनाते जा रहे हैं ना, आप लिखते चले जाना बस, है ना, इसके नोट्स यहीं से आ जाएंगे। अभी तो देखो पहले कुछ प्रैक्टिकल्स वगैरह होंगे, जैसे जैसे होते चले जाएंगे आप देखते चले जाना। अभी आप बुक वगैरह पे मत जाओ, सब मैं यहाँ पर बता दूंगा आपको, है ना, बुक वगैरह खोलोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। अभी अभी जैसा हम चल रहे हैं ना वैसे ही चलो, ठीक है। अभी इस चैप्टर पे बुक्स वगैरह को फॉलो मत करना ना, इस चैप्टर को अगर बुक फॉलो करोगे तो थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे। एक बार कुछ प्रोग्राम्स बना लो, फिर उसके बाद मैं खुद बोल दूंगा कि हाँ भाई बुक्स वगैरह देख लो, ठीक है। तो अभी देखो हम क्या करेंगे, पहले प्रैक्टिकल सीखेंगे और फिर उसके थ्रू जो है थ्योरी समझने की कोशिश करेंगे कि क्या होती है। तो पहले हम कार चलाना सीखेंगे और फिर बाद में सीखेंगे कि कार के अंदर क्या क्या चीज़ें होती है, कैसे इंजन वर्क करता है, कैसे टायर्स उसके होते हैं, कैसे चेंज करते हैं, बाकी सारी चीज़ें बाद में देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले प्रोग्राम्स बनाना देखते हैं हम। यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं होगी कि जैसे इंजन क्या होता है, कैसे काम करता है, तो कोई बात नहीं है, आपको केवल प्रोग्राम रन कराना है, आपको प्रोग्राम देखने, प्रोग्राम कैसे रन करते हैं, और फिर एक बार आपको वो चीज़ आ गई तो उसके बाद सारी चीज़ें हम धीरे धीरे सीख लेंगे कि क्या क्या डिटेल्स है उसकी, ठीक। तो देखो सबसे पहले बस आपको प्रोग्राम्स ही बनाने हैं। तो प्रोग्राम बनाने हैं तो आपको क्या करना है, सीधी सी चीज़ें, लैंग्वेज हमारी पाइथन है तो पाइथन में आपको प्रोग्राम बनाने हैं, ठीक है। सबसे पहली तो चीज़ है कि आपको एक सॉफ्टवेयर चाहिए ना, आपको एक सॉफ्टवेयर चाहिए जहाँ पर आप ये प्रोग्राम रन करवा सको ना, पाइथन आपके कंप्यूटर में होनी चाहिए। तो आप क्या करो, अभी मैं आपको एक ही चीज़ बता रहा हूँ, कंप्यूटर का बाद में बताऊँगा, ठीक है। अभी आप एक काम करो, कंप्यूटर पर अगर किसी को करोगे ना तो फिर थोड़ा सा वो हो जाएगा, तो एक ही साथ चलो, एक ही चीज़ पर चलो सब। पहले ये चीज़ करो कि आपके मोबाइल में कैसे करना है ना, एंड्रॉयड, अगर आप सबके पास आजकल एंड्रॉयड मोबाइल होता है ना, उसमें आपको क्या करना है कि गूगल प्ले स्टोर पर जाना है, गूगल आपको प्ले स्टोर पर जाना है और प्ले स्टोर पर जाकर आपको एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, एक ऐप इंस्टॉल करना है, ऐप का नाम है आपका पाईड्रॉयड 3, ठीक है। ये आपको ऐप है वो इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो आज ये काम करना कि प्ले स्टोर पर जाना, आपके एंड्रॉयड मोबाइल होगा आपका, प्ले स्टोर पर जाना और उसमें जाकर ये इंस्टॉल करना, ठीक है। कंप्यूटर का भी बताऊंगा, लेकिन पहले अभी कुछ दिन इससे प्रैक्टिस करो ना, क्योंकि कंप्यूटर सबके पास नहीं है, और फिर दो दो चीज़ें एक साथ नहीं बताऊंगा अभी, है ना, कन्फ्यूजन हो जाएगा। आप केवल ये ऐप जो है इंस्टॉल करो, ठीक है। इस ऐप का नाम है आपका पाईड्रॉयड 3,
ठीक है, तो ये जो ऐप है पाइड्रॉइड 3 आप इंस्टॉल करो अपने मोबाइल में आज जाकर, ठीक है। इसी में ही अपन क्या करेंगे, प्रोग्राम इसी में ही बनाएंगे और इसी में ही प्रोग्राम को रन करवाएंगे, ठीक है। यहाँ पर अपन प्रोग्राम बनाएंगे और यहीं पर ही हम प्रोग्राम को रन करवाएंगे, ठीक है, ये काम करेंगे हम। तो आज जो है सभी जो है अपना प्ले स्टोर जाना, ओके डू दिस थिंग, ओके, और जो है अपने मोबाइल में ये सारे जो है इंस्टॉल कर लेना जी वाला ऐप, ठीक है। इसमें प्रोग्राम बना के मैं आज आपको दिखाऊंगा, स्क्रीन शेयर करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि कैसे एक प्रोग्राम बनता है और कैसे वो प्रोग्राम रन होता है, ठीक है। दो तीन प्रोग्राम यहाँ पर बता रहा हूँ आपको, दो तीन प्रोग्राम जो है क्या करना है, दो तीन प्रोग्राम जो मैं बताऊंगा अभी, है ना, उसकी फोटो खींचते रहो। अब जैसे हम जो भी पढ़ रहे हैं ना उसकी फोटो खींचते रहो, स्क्रीनशॉट लेते रहो, ठीक है। तो अभी मैं आपको स्क्रीन शेयर करूंगा, स्क्रीन जैसे ही शेयर करूंगा आपको कुछ दो तीन प्रोग्राम बताऊंगा। कोई बात नहीं, कंप्यूटर अवेलेबल है ना तो बाद में बताएंगे, क्योंकि वो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है आपको, है ना, तो वो बाद में बताएंगे कि कौन सा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है आपको, ठीक है। अभी आप ये वाला करो, छोटा सा प्रोग्राम है दो तीन लाइन का ना, तो इसलिए आपको जोर भी नहीं आएगा ज़्यादा, ठीक है। तो ये काम करो सबसे पहले, ये जो है पाइड्रॉइड 3 जो है ये इंस्टॉल करो, ठीक है। दो तीन प्रोग्राम होंगे अभी मैं बताऊंगा आपको, आपको क्या करना है, जैसे ही मैं प्रोग्राम बताऊंगा आपको स्क्रीनशॉट खींच लेना है ना, दोनों तीनों प्रोग्रामों के स्क्रीनशॉट ले लेना और फिर उन प्रोग्राम्स को आप खुद से बनाना, ठीक है, उसी ऐप पर, ठीक है। कर लिया, कर लिया, चलो वेरी गुड है, कर लिया तो, है ना, बहुत अच्छी बात है, कर लिया तो अब देखते चले जाओ, और भी कर सकते हो तो और भी करते चलो। देखो अब सबसे पहले है ना, बुक को अभी रिफर मत करना, बुक को भी मत पढ़ना, जैसे अपन पढ़ रहे हैं ना वैसे देखना। देखो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हम देखने जा रहे हैं, तो आप ये देखो कि जैसे मैथ्स होती है ना हमारे, उसी से रिलेट करते हैं। मैथ्स में मैंने ये इक्वेशन लिखी एक्स इक्वल टू टू, ठीक है, और मैंने ये इक्वेशन लिखी वाई इक्वल टू थ्री। सपोज देर आर टू इक्वेशन, ओके, इन मैथमेटिक्स मी वी सी देर आर टू इक्वेशन लाइक दिस, ओके, एक्स इक्वल टू टू, वाई इक्वल टू थ्री। तो क्या होता है कि टू जो है आपका एक कॉन्स्टेंट होता है ना, कांस्टेंट होता है ये टू जो है, इसको कांस्टेंट बोलते हैं। ये जो थ्री है ये भी एक आपका कांस्टेंट है, और ये जो एक्स और वाई है दीज आर वेरिएबल्स, ठीक है, एक्स एंड वाई आर वेरिएबल्स एंड टू एंड थ्री आर कांस्टेंट्स, ठीक है। ये है अभी क्या चक्कर हो रहा है, देखो, ठीक है। तो टू एंड थ्री आर कॉन्स्टेंट एंड एक्स एंड वाई आर वेरिएबल्स, ठीक है। तो इसी तरह हमारे प्रोग्राम में भी क्या होते हैं, कॉन्स्टेंट और वेरिएबल सेम ही होते हैं। अभी मैंने प्रोग्राम बताया था ना एक्स इक्वल टू टू, वाई इक्वल टू थ्री, तो इसी तरह हमारे प्रोग्राम में भी क्या चीजें होंगी, कॉन्स्टेंट होगा और वेरिएबल्स होगा, ठीक है। तो देखो मैथ्स में क्या होता है कि मैथ्स में हमारे पास जो इंटीजर्स वेरी कॉन्स्टेंट जो है ना, ये सब इंटीजर है। देखो टू भी इंटीजर है, थ्री भी इंटीजर है ना, टू भी इंटीजर है, थ्री भी इंटीजर है, और ये जो वेरिएबल्स होते हैं ना एक्स वाई, ये भी जो है इंटीजर ही होते हैं। तो मैथ्स में तो क्या होता है कि ये जो कॉन्स्टेंट हैं, ये जो वेरिएबल्स हैं, ये केवल इंटीजर्स ही होते हैं। प्रोग्राम में क्या होता है कि हम देखेंगे इंटीजर्स भी होते हैं, लेकिन आपके एक दूसरी तरह के स्ट्रिंग भी होते हैं। देखो वो क्या होता है, तो जैसे मैंने लिया कि ये टू एक इंटीजर है ना, ये कॉन्स्टेंट है, तो कॉन्स्टेंट दो तरह के हो गए आपके पास, आप ऐसे लिख लो कॉन्स्टेंट, है ना, कांस्टेंट आपके दो तरह से होंगे। एक तो आपका होगा इंटीजर, है ना, इंटीजर कौन कौन से होते हैं, टू थ्री फोर, ये जो है सारे इंटीजर्स होते हैं ना, ये होते हैं इंटीजर्स। और कांस्टेंट दूसरे कौन से होते हैं आपके पास, स्ट्रिंग भी कांस्टेंट होते हैं ना, दूसरा होता है स्ट्रिंग। जैसे कि मैंने किसी का नाम लिखा है ना, जैसे कि मैंने कोई भी नाम लिख दिया अमन है ना, तो ये मैंने अमन लिख दिया, दूसरा कोई नाम लिख दिया मैंने जैसे अर्षिता लिख दिया, ठीक है, तो ये आ गया, ऐसे और भी नाम लिख दो। तो ये देखो ये तो होते हैं स्ट्रिंग्स और ये होते हैं इंटीजर्स, ठीक है, ये दो कॉन्सेप्ट होते हैं। अभी और भी देखेंगे आगे चल के। अभी आप ये ध्यान में रखो कि हमारे पास दो तरह के कॉन्स्टेंट होते हैं, एक होता है इंटीजर, जैसे टू थ्री फोर फाइव इस तरह के ये होते हैं इंटीजर, और एक होते हैं हमारे पास स्ट्रिंग्स इस तरह के ना, जैसे अमन हो गया, किसी का नाम हो गया ना, कोई भी नाम, कैरेक्टर्स वगैरह जो होते हैं ना, ये कैरेक्टर्स हैं सारे, ये जो है स्ट्रिंग्स होते हैं। तो ये दो चीजें होती है, और इसी तरह से जो है हमारे वेरिएबल्स भी दो ही तरह के हो जाते हैं। वेरिएबल्स भी हमारे कौन से हो जाते हैं, दो ही तरह के, कॉन्स्टेंट्स है ना, कॉन्स्टेंट नहीं, वेरिएबल भी हमारे दो तरह के हैं, इंटीजर एंड स्ट्रिंग। देखो अब इंटीजर सेम है, एक्स वाई, अगर मैं ऐसा ले रहा हूं एक्स इक्वल टू वाई,
जैसे मैंने लिया x इक्वल टू टू लिया, y इक्वल टू थ्री लिया, तो ये सब क्या है, इंटीजर वेरिएबल्स हो गए, ठीक है। तो यही वेरिएबल जो है आपके स्ट्रिंग भी हो जाते हैं, x और y z ये आपके स्ट्रिंग वेरिएबल भी हो जाते हैं। अगर मैं लिखूंगा x इज इक्वल टू, मैंने लिखा अर्षिता, ठीक है, ऐसा लिखा, तो यही वेरिएबल जो है आपका इंटीजर वो हो गया स्ट्रिंग वेरिएबल, ठीक है। तो वेरिएबल्स नाम तो सेम ही होंगे ना, एक्स वाई जेड इंटीजर वेरिएबल भी हो सकता है, एक्स वाई जेड आपका स्ट्रिंग वेरिएबल भी हो सकता है। तो अगर मैं एक्स इक्वल टू टू लिख रहा हूँ, वाई इक्वल टू थ्री लिख रहा हूँ, तो एक्स और वाई क्या होंगे, मेरे इंटीजर वेरिएबल होंगे। और अगर मैं एक्स इक्वल टू कोई नाम लिख रहा हूँ, जैसे अर्षिता लिखा, अमन लिखा, तो एक्स क्या होगा, मेरा एक स्ट्रिंग वेरिएबल होगा, ठीक है। तो ये अर्षिता क्या है, आपका स्ट्रिंग है, और टू और थ्री है, ये आपका क्या है, एक इंटीजर है ना, ये कॉन्स्टेंट इंटीजर है, ये आपका कॉन्स्टेंट स्ट्रिंग है, और ये आपका वेरिएबल स्ट्रिंग है, और ये आपका वेरिएबल इंटीजर है ना। ये चार चीजें भी ध्यान में रखो, ठीक है, इसी से ही प्रोग्राम बनाना शुरू करते हैं हम, ठीक है। तो ये चार चीजें ध्यान में रखो, स्क्रीनशॉट इसके खींचते हुए चलो, ठीक है। और फिर अब इससे एक प्रोग्राम देखते हैं कि कैसे एक प्रोग्राम बनाएंगे हम। देखो तो अब सबसे पहला मैं एक प्रोग्राम बनाता हूँ, ठीक है। मेरा प्रोग्राम क्या है, ये मैंने क्वेश्चन लिखा, ठीक है, स्क्रीनशॉट अभी खींच लेना जैसे ही मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। देखो, राइट ए प्रोग्राम, और मैं सीधा सा पूरा प्रोग्राम लिखता हूँ, राइट ए पाइथन प्रोग्राम, राइट ए पाइथन प्रोग्राम टू टेक ए स्ट्रिंग, टू टेक ए स्ट्रिंग, और ये कह दो कि जो स्ट्रिंग है आपकी बेसिकली किसी का नेम है ना, टू टेक ए स्ट्रिंग नेम एंड स्ट्रिंग कोई सी भी हो सकती है, मैं बेसिकली स्ट्रिंग में नेम्स एंटर करवा रहा हूँ, जैसे आपका नेम हो गया, मेरा नाम हो गया ना, तो कुछ भी हो सकता है स्ट्रिंग में, जैसे कि और कोई भी स्ट्रिंग में ना, टेक्स्ट कैरेक्टर्स वगैरह जितने भी तरह के होंगे, देखते चलेंगे आगे। तो राइट ए पाइथन प्रोग्राम टू टेक ए स्ट्रिंग नेम फ्रॉम द कीबोर्ड है ना, आपको कीबोर्ड से, जैसे कीबोर्ड से आप एंटर करते हो ना, कीबोर्ड में आपने टाइपिंग वगैरह करी है, तो ऐसे ही आपको कीबोर्ड से आपको एक नाम एंटर करना होगा। आप अपना नाम एंटर कर दो, मेरा नाम एंटर कर दो, किसी का भी ऐसे नाम एंटर कर दो, ठीक है। तो हमें एक ऐसा प्रोग्राम बनाना है, राइट ए पाइथन प्रोग्राम टू टेक ए स्ट्रिंग नेम, है ना, कोई सी भी स्ट्रिंग, जैसे कि एक नेम फ्रॉम द कीबोर्ड एंड प्रिंट इट ऑन द स्क्रीन ठीक है, प्रिंट इट ऑन द स्क्रीन, ठीक है। बस आपको क्या लेना है कि यही करना है एक बार, तो ठीक है, पहला तो केवल यही प्रोग्राम हम देख लेते हैं, ठीक है, कि राइट ए पाइथन प्रोग्राम टू टेक ए स्ट्रिंग नेम फ्रॉम द कीबोर्ड एंड प्रिंट इट ऑन द स्क्रीन। आपको क्या करना है, कीबोर्ड से जो आप एंटर करोगे वही चीज आपको प्रिंट भी करनी है, ठीक है, इसी स्क्रीन पर, ठीक है। तो पहले हम एंटर करेंगे कोई नाम और फिर उसको प्रिंट करेंगे कि वो कैसे करते हैं, ठीक है। देखो तो हमने क्या देखा, देखो एक तो चीज होती है, एक और चीज होती है, मैं आपको बता दूं कि तीन चीजें होती है ना, एक तो है हमारे पास कांस्टेंट, ये आपने देखा ही है ना, एक तो हमने कांस्टेंट देखा है। कांस्टेंट कौन से होते हैं, इंटीजर भी होते हैं और आपके स्ट्रिंग भी होते हैं। कांस्टेंट आपके इंटीजर भी हो गए, आपके स्ट्रिंग भी हो गए, ठीक है। ऐसे हमारे पास वेरिएबल्स होंगे ना, वेरिएबल्स कौन से, कॉन्स्टेंट कौन से हो गए, जैसे टू हो गया, थ्री हो गया, ये तो आपके इंटीजर हो गए, और आपके जो है स्ट्रिंग वाले कौन से हो गए, जैसे आपका अर्षिता हो गया और आपका अमन हो गया, है ना, ये आपके स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट हो गए। वेरिएबल कैसे होते हैं, ये आपका एक्स वाई जेड ये वेरिएबल होते हैं ना। अगर एक्स इक्वल टू टू लिखोगे तो ये वेरिएबल इंटीजर वेरिएबल हो जाएगा, और एक्स इक्वल टू अगर अर्षिता लिखूंगा तो ये वेरिएबल आपका स्ट्रिंग वेरिएबल हो जाएगा, ठीक है। ये दो चीजें तो हो गई है ना, एक चीज और होती है इसमें, तीसरी चीज होती है आपके फंक्शंस, ठीक है। आप बस जितना आपको डिटेल में नहीं जाना ना कि क्या होता है, जितना मैं बता रहा हूं बस उतना उसको एक्सेप्ट करते हुए चलो, बाद में समझ में आएंगी काफी चीजें कि कैसे क्या हो रहा है। तीसरी चीज होती है फंक्शंस, ठीक है। फंक्शंस क्या होते हैं, इस तरह के ना, जैसे कि मैंने कहा कि हाँ, जैसे मैंने कहा प्रिंट, है ना,
तो ये क्या है, एक फंक्शन होता है। तो इस फंक्शन के अंदर जैसे ये जो पैरेंथेसिस ना, इस चीज को ऐसे फंक्शन बोलते हैं, जैसे कि प्रिंट एक फंक्शन हो गया ना, एक दूसरा फंक्शन होता है आपके पास इनपुट, ऐसे एक फंक्शन हो गया है ना, इस तरह से ये फंक्शंस होते हैं, एक प्रिंट फंक्शन हो गया, एक इनपुट फंक्शन हो गया, ये फंक्शन होते हैं इस तरह के। मतलब मैं अगर कोई भी नाम है इस तरह का तो उसके आगे जो है इस तरह के पैरेंथेसिस लगा देता हूँ, तो ये फंक्शन हो जाता है। फंक्शन में क्या होता है कि इस फंक्शन के अंदर अगर इस पैरेंथेसिस के अंदर मैं कुछ भी लिखूंगा ना, तो प्रिंट फंक्शन क्या करेगा, उसको प्रिंट कर देगा। जैसे मैंने लिखा यहाँ पर हल्लो, ठीक है, मैंने लिखा हल्लो, तो प्रिंट क्या कर देगा, प्रिंट फंक्शन उसको प्रिंट कर देगा हल्लो, ठीक है, इस तरह से। अब जैसे कि मैंने कहा कि एक फंक्शन मैं ले लेता हूँ मल्टीप्लाई, है ना, एक फंक्शन मैंने ले लिया मल्टीप्लाई 2 और 3, है ना, तो उसमें दो नंबर पास कर दिए मैंने, मल्टीप्लाई एक फंक्शन लिया उसमें पैरेंथेसिस लगा दिया, इसको बोलते हैं पैरेंथेसिस, है ना, ये जो होता है ना इसको इसको बोलते हैं पैरेंथेसिस, ठीक है, ये जो है आपका ये क्या है, पैरेंथेसिस बोलते हैं इसको, PARENTHESIS, पैरेंथेसिस, ठीक है। तो ये दोनों जो है पैरेंथेसिस होते हैं, ये वाला आपका इधर वाला पैरेंथेसिस हो गया लेफ्ट वाला, और ये आपका राइट वाला पैरेंथेसिस हो गया ना, तो इसको बोलते हैं पैरेंथेसिस। तो इस तरह के जो है, मैंने फंक्शन जो भी होते हैं ना, अगर किसी भी नेम के आगे इस तरह से पैरेंथेसिस लगे होते हैं तो वो एक फंक्शन होता है, ठीक है। तो मैंने एक फंक्शन लिखा मल्टीप्लाई, और ये पैरेंथेसिस लगाया, इधर खोला इधर बंद करा, और बीच में जो है दो नंबर इसको दे दिए, दो दे दिया, एक तो 2 दे दिया और एक 3 दे दिया, तो ये फंक्शन क्या करेगा, ये अपने आप ही मल्टीप्लाई करके आपको 6 रिटर्न कर देगा ना, क्योंकि ये फंक्शन का नाम ही मल्टीप्लाई, तो इसका मतलब ये कुछ मल्टीप्लाई कर रहा होगा, तो ये मल्टीप्लाई करेगा 2 और 3 को और आपको 6 दे देगा, ठीक है। तो ये फंक्शन का काम होता है, मतलब फंक्शन में आप कोई वैल्यू डालते हो, जो भी उस फंक्शन का काम होता है वो उस काम को करता है, फिर आपको कुछ रिटर्न करके दे देता है, ठीक है। जैसे कि वही कंप्यूटर वाला सिनेरियो है, कंप्यूटर में इनपुट आता है, इनपुट प्रोसेस करता है और आउटपुट है ना, तो वही चीज है। तो आप फंक्शन को ऐसे समझ सकते हो, नीचे अगर मैं ड्रॉ करूं यहां पर, ठीक है, तो जैसे हमारा इनपुट है ना, ये हमारा इनपुट है, और ये हमारा क्या है, कंप्यूटर है ना, ये हमारा क्या होता है, कंप्यूटर होता है, तो ये इनपुट आया और कंप्यूटर हमको क्या देता है, आउटपुट देता है, ठीक है। ये हमारा कंप्यूटर है, इस पे इनपुट आया कीबोर्ड से और कंप्यूटर ने आउटपुट दे दिया हमको स्क्रीन पर, ठीक है। तो ऐसे ही फंक्शन करते हैं ना, तो जैसे काम कंप्यूटर करता है वैसे ही हमारा फंक्शन भी काम करते हैं ना, जैसे हमारा FUN लिख दिया मैंने फंक्शन को, वैसे ही हमारे फंक्शन भी काम करते हैं, कि जो इनपुट है कंप्यूटर में गया, कंप्यूटर उसको कुछ प्रोसेस करता है और उसके बाद उसको आउटपुट करता है, ऐसे ही फंक्शन करते हैं। फंक्शन में ऐसे हम इनपुट पास करवाते हैं, जैसे मैंने 2 और 3 पास करवाया इनपुट, ये मेरा फंक्शन है मल्टीप्लाई, इसमें मैंने इनपुट पास करवाया 2 और 3, दो इनपुट पास करवाए कॉमा लगा लगा कर, है ना, ऐसे कॉमा लगा लगा कर अलग अलग इनपुट पास करवा देता हूँ, तो ये क्या करेगा, मेरा फंक्शन इनपुट लेगा 2 और 3, इसने इनपुट लिए, जैसे कंप्यूटर प्रोसेस करता है वैसे ही प्रोसेस करेगा, जैसे ये मल्टीप्लाई कर रहा है, फिर प्रोसेस करने के बाद रिजल्ट दे देता है ना, तो आउटपुट दे देता है, तो ये फंक्शन भी क्या करेगा, तो आप फंक्शन को है ना इसे कंप्यूटर की तरह मान के चलो, कि फंक्शन भी क्या करेगा, इनपुट लेगा उसको प्रोसेस करेगा फिर आउटपुट देगा, ठीक है। तो ये जैसे मल्टीप्लाई मेरा फंक्शन है, ये क्या कर रहा है कि दो इनपुट ले रहा है, एक 2 ले रहा है एक 3 ले रहा है, उसको प्रोसेस कर रहा है, प्रोसेस का मतलब मल्टीप्लाई कर रहा है, और फिर उसके बाद रिटर्न कर रहा है 6 को, ठीक है, क्योंकि इसने मल्टीप्लाई करा, 6 को इसने रिटर्न कर दिया। तो ऐसे ही जो है कंप्यूटर जैसे काम करता है वैसे ही जो है आपका फंक्शन। तो ये प्रिंट फंक्शन क्या करता है, प्रिंट में मैंने इनपुट दिया हल्लो, है ना, प्रिंट फंक्शन है, इसमें मैंने इनपुट दिया हल्लो, ये प्रोसेस करेगा और फिर आपको रिजल्ट, तो प्रोसेस क्या करता है, ये प्रिंट कर देता है आपका, है ना, प्रिंट करके दे देता है, ये तो केवल मल्टीप्लाई ही करेगा ना, प्रिंट नहीं करेगा, ये केवल मल्टीप्लाई करता है, ये जो है प्रिंट कर देता है आपकी स्क्रीन पर, है ना, मल्टीप्लाई तो केवल ये मल्टीप्लाई ही करेगा, फिर उसको अगर प्रिंट करवाना है तो आपको प्रिंट का यूज करना पड़ेगा, तो प्रिंट जो है आपका स्क्रीन पर प्रिंट करता है, ठीक है। तो थोड़ी थोड़ी सी बातें हैं, देखो अब सीधे हम प्रोग्राम पर आते हैं, प्रोग्राम बनाते हैं, ठीक है, अब सीधे हम प्रोग्राम पर आते हैं, तो आप ये 3 चीजें ध्यान में रखो, एक तो हमारे कॉन्स्टेंट होते हैं, इंटीजर कॉन्स्टेंट होते हैं, और आपके स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट होते हैं ना, एक वेरिएबल्स होते हैं, जैसे एक्स वाई जेड, अगर इसमें आप एक्स इक्वल टू 2 लिखोगे तो वो इंटीजर हो जाएगा, एक्स इक्वल टू अर्षिता लिखोगे तो वो आपका स्ट्रिंग वेरिएबल हो जाएगा। तीसरी चीज होते हैं हमारे फंक्शन, फंक्शन आपके कंप्यूटर की जैसे आप समझ सकते हो, इनपुट लेंगे और आउटपुट देंगे और बीच में प्रोसेस करेंगे, ठीक है। कैसे रिप्रेजेंट करते हैं फंक्शन को, कोई भी फंक्शन होता है तो कोई भी नाम होता है, जैसे फंक्शन को मैंने किसी भी फंक्शन को ले लिया कि फंक्शन है, और ये उसको पैरेंथेसिस अगर किसी के ऐसे लगा हुआ होता है तो इसका मतलब वो एक फंक्शन होता है, ठीक है।
जैसे हमने देखा कि प्रिंट एक फंक्शन है ना, तो ये प्रिंट है, अब प्रिंट एक फंक्शन है, इसमें मैंने इनपुट दिया हेलो, ये क्या करेगा, इसको प्रिंट कर देगा, है ना, ये भी पैरेंथेसिस है, ये भी पैरेंथेसिस है, पैरेंथेसिस के अंदर मैंने इनपुट दिया, अभी आउटपुट क्या करेगा, प्रिंट कर देगा उसको, ठीक है। इसी तरह मल्टीप्लाई वाला भी एक फंक्शन आ गया, ठीक है। तो ये ओवरव्यू हो गया थोड़ा सा स्टार्ट करने के लिए, अब हम प्रोग्राम बनाना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। इसकी फोटो खींच लो आप और थोड़ा अच्छे से लिख लेना इसको। हाँ, मैं कर लेता हूँ रिजाइन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरी चीज है कि आप है ना वीडियो भी देख सकते हो बाद में, चलो कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो पहले इसका, ठीक है, बाद में वीडियो से भी आप ले सकते हो स्क्रीनशॉट।